सो गाइज ये है हमारा बर्ड टिंकू। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपने कॉलोनी में या फिर केज में से बर्ड को हैंड टाइम करना चाहते हैं कि वो आपके हाथ पर आकर बैठे और इस तरह से आपके हाथ पर आए और डरे भी नहीं और उड़े भी नहीं, तो आप उसको टेम कर सकते हैं। आज मैं बताऊंगा आपको कि किस तरह से बर्ड को टेम किया जाता है। तो मेरे हाथ पर आप बैठा देख रहे होंगे, ये एक बच्चा है छोटा सा, जिसकी एज होगी 30 से 35 या 40 दिन का। ये बच्चा मटकी में से बाहर निकला है और इसका नाम हमने रखा है टिंकू। जी हाँ दोस्तों, टिंकू शुरू से ही बहुत फ्रेंडली बर्ड रहा है और हमारे हाथ पे इस तरह से आ जाता है, बिल्कुल भी डरता नहीं है। जबकि ये उड़ान भी भर सकता है, यहाँ से उड़ के डंडी पर भी जाकर बैठ सकता है, पर फिर भी ये हमारे हाथ पर बैठा रहता है, क्योंकि जब ये पैदा हुआ था उसके बाद से ही हम इसे हाथ पर लेना स्टार्ट कर दिया है और धीरे धीरे हम इसको हाथ से दाना पानी भी खिलाने की कोशिश करते हैं। तो ये बिल्कुल भी डरता नहीं है दोस्तों।